अप एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। वो घड़ी आ चुकी है जब मैं जावा पेराक की एक वीडियो फर्स्ट लुक आप लोगों को अपने यूट्यूब चैनल पे फाइनली देने वाला हूँ। बट बिफोर आई डू दैट मैं आप लोगों को थोड़ा सा बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। तो एज़ पर 19 नवंबर दिल्ली एनसीआर की अगर हम बात करें तो जावा पेराक सिर्फ ही एक शोरूम में अवेलेबल है और वहाँ पे भी इसकी टेस्ट राइड पॉसिबल नहीं है। यू कैन ओनली कम हेयर एंड टेक अ लुक। बट एज़ पर माई नॉलेज आने वाले कुछ 2-4 दिनों में दिल्ली एनसीआर के काफ़ी शोरूम्स में पेराक जो है वो अवेलेबल हो जाएगी। आई एम नॉट श्योर कि उसकी टेस्ट राइड कब पॉसिबल होगी। एट दिस मोमेंट इट्स नॉट पॉसिबल। सो इस वीडियो में आप लोगों को एक जनरल ओवरव्यू देने वाला हूँ। इट्स नॉट अ रिव्यू वीडियो। मैं जावा पेराक को रिव्यू नहीं कर रहा हूँ, उसके मैं टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस अच्छे हैं बुरे हैं ये सब चीज़ें नहीं बताने वाला। इट विल बी अ वेरी जेनरिक वीडियो। तो अभी मैं अंदर नहीं गया हूँ। जस्ट लाइक यू गाइस मेरे लिए भी ये मुंह दिखाई जावा पेराक की फर्स्ट टाइम होने वाली है। तो इस तरफ मेरी 42 खड़ी है। देखते हैं पेराक को देखने बाद जावा 42 उतनी ही अच्छी लगती है या फिर थोड़ा सा रिग्रेट होता है कि वाई डिड आई बाय 42 एंड नॉट वेट फॉर जावा पेराक। ऑलराइट गाइस, टाइम टू गो इनसाइड। सो गाइस एज आई सेड ये एक रिव्यू वीडियो नहीं है। मैं आपको सिर्फ एक फर्स्ट लुक दे रहा हूँ कि हाउ एग्जैक्टली द मोटर बाइक लुक्स और जब आप उस पर बैठते हो तो कैसा फील आता है। सो टोटली गोइंग टू बी अ पर्सनल रिव्यू। और गाइस तो अगर मैं अपनी जावा 42 से स्पेसिफिकली इसको कंपेयर करूं तो इट डज़ फील यू आर राइडिंग अ हेवियर मोटर बाइक। थोड़ा सा लगता है थोड़ी सी जानदार मोटर बाइक है और बिकॉज नीचे फ्लोटिंग सीट है मोनोशॉक से उसको थोड़ा सा सपोर्ट मिलता है सीट को। तो जो कंफर्ट लेवल है वो सर्टेनली आई एम नॉट श्योर अभी क्योंकि टेस्ट राइड नहीं लिए हैं तो कितना ज़्यादा फ़र्क है वो नहीं बता सकता। लेकिन हाँ इट डज़ फील लिटिल बेटर जावा 42 से एटलीस्ट, क्योंकि ऑफ कोर्स इसका हैंडल बार भी थोड़ा जावा क्लासिक वाला है तो वो कंफर्ट भी आपको मिलता है और फ्लोटिंग सीट वाला कंफर्ट मिलता है। सो या सर्टेनली वेरी इंप्रेसिव। फर्स्ट लुक में पहली बार मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा अगर मैं जावा 42 में वेट कर लेता तो आई हैड अ बेटर ऑप्शन जावा पेराक। सो एज आई सेड आने वाले कुछ दिनों पे आपकी नियरेस्ट डीलरशिप पे ऑफ कोर्स अवेलेबल हो जाएगी। आप इसका फर्स्ट लुक ले सकते हो। जो टेस्ट राइड की बात है वो अभी तक कंपनी की तरफ से नहीं पता एग्जैक्टली कब शुरू होने वाली है, बट दिसंबर में टेस्ट राइड जो है वो शुरू हो जाएंगी। एग्जैक्ट डेट अभी रिवील नहीं हुई है। 1 जनवरी से जावा पेराक की बुकिंग शुरू होने वाली है, बट जो डिलीवरीज हैं वो शुरू होंगी सम टाइम इन अप्रैल। अगेन नो डेट हैज़ बीन कन्फर्म्ड बट एज पर स्पेकुलेशन अप्रैल में डिलीवरीज शुरू हो जाएंगी। अगेन इज गोइंग टू बी ऑन फीफो बेसिस, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। जो सबसे पहले बुक करेगा उसको सबसे पहले डिलीवरी मिलेगी। नाउ टू गिव यू बेटर आइडिया कि इसकी जो ओवरऑल डायमेंशन है वो जावा या जावा 42 के साथ अगर हम कंपेयर करें सो वेयर इट स्टैंड्स। मैं दोनों को एक साथ खड़ा कर रहा हूँ। दिस इज़ जावा क्लासिक जो पीछे खड़ी है, दिस इज़ जावा पेराक। दोनों साइड स्टैंड पे हैं अभी और थोड़े से मैं आप लोगों को एग्जैक्ट बी रोल शॉट्स दिखा देता हूँ कि अगर एक साथ दोनों पार्क्ड हैं तो कौन सी अच्छी लगती है या फिर कौन सी बड़ी लगती है। यू गाइस डिसाइड विच वन इज़ इम्प्रेसिव। आई एम नॉट क्लेमिंग एनीथिंग बट या पर्सनली जावा पेराक। और जावा 42 की तरह इसमें भी आपको दोनों तरफ साइलेंसर, दोनों तरफ एग्जॉस्ट मिलते हैं। ऑफ कोर्स उनका डिज़ाइन काफ़ी अलग है और एग्जॉस्ट की साउंड भी काफ़ी अलग है। नाउ स्पीकिंग ऑफ द एग्जॉस्ट साउंड, हाउ अबाउट वी स्टार्ट द मोटर बाइक एंड शो यू गाइस की कैसी आवाज़ सुनाई देती है। अगेन बिफोर आई डू दैट मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि अभी हम इस टाइम इंडोर में हैं तो थोड़ी सी जो एको है साउंड की वो सुनाई देगी, थोड़ी सी लाउड सुनाई देगी। तो ऑफ कोर्स आप इस सेम आवाज़ को बाहर सुनोगे तो थोड़ी सी कम सुनेगी, बट यू विल स्टिल गेट एन आइडिया हाउ द एग्जॉस्ट ऑफ जावा पेराक साउंड्स लाइक।
एग्जॉस्ट साउंड की अगर बात करें तो मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेसिव लग रहा है जावा क्लासिक या जावा 42 के मुकाबले। थोड़ा सा वो थंप आई वोंट से, बट वो थोड़ा सा हैवीनेस सी है साउंड में। स्टॉक फैक्ट्री सेटिंग्स जो हैं उसके साथ जो हॉर्न है एग्जैक्टली सेम जावा 42 वाला। उसके अलावा कुछ लोगों की ये क्वेरी रहेगी कि इसमें डबल सीट लग सकती है, तो फैक्ट्री की तरफ से एज़ फार एज आई नो डबल सीट नहीं आएगी बिकॉज इट्स अ बॉबर स्टाइल मोटरसाइकिल, तो सिंगल सीट ही आएगी। बट जब तक हम लोगों के पास करोल बाग जैसी मार्केट्स हैं तो आफ्टर मार्केट सीट्स या फिर कुछ इसमें एक्सेसरीज़ लगवानी है, कुछ सैडल बैग्स लगाने के लिए सैडल स्टे लगवाना है, तो वो सब चीज़ों की आई डोंट थिंक कि कुछ प्रॉब्लम होनी चाहिए। तो गाइस एक और चीज़ जो जावा या जावा 42 के ओनर्स को काफ़ी ज़्यादा कंप्लेन रहती थी कि इसकी जो सीट है जावा या जावा 42 काफ़ी ज़्यादा स्टिफ है, वो चीज़ जावा पेराक में बॉबर में जो है पूरी कर दी गई है। तो आप लोगों को मैं दिखाता हूँ, नीचे इसके एक मोनोशॉक दिया गया है। तो जब आप इस बाइक को चलाते हो और थोड़ा सा गड्ढों में आती है तो कुछ इस हिसाब से आपको यहाँ पे कंफर्ट थोड़ा सा एक्स्ट्रा मिलता है। सो फ्लोटिंग सीट है एज यू गाइज नो, लेकिन जो नीचे मोनोशॉक नीचे स्प्रिंग है उससे थोड़ा सा कंफर्ट लेवल जो है वो बढ़ जाता है। सो हियर वी सर्टनली गिव अ थम्स अप टू जावा पेराक। सो दैट वाज प्रीटी मच इट गाइस, एज अ साइड इन द बिगनिंग कि अभी कुछ और स्टोर्स में दिल्ली एनसीआर में अवेलेबल होने वाली है जावा पेराक। सो एज सुन एज माई फरीदाबाद डीलरशिप विल हैव इट, आई विल मेक अनदर रिव्यू। वो थोड़ा सा रिव्यू टाइप होगा। दिस वॉज जस्ट अ फर्स्ट लुक कि देखने में कैसी लग रही है, और इनिशियली मतलब अगर मैं अपनी 42 से कंपेयर करूँ तो क्या डिफरेंसेस मुझे फ़र्स्ट लुक में लगेंगे। सो इट वॉज जस्ट बेसिक आइडिया। फर्स्ट लुक वाला बहुत ही रैंडम, बहुत ही जेनरिक वीडियो थी। थोड़ी सी डिटेल वीडियो ऑफ कोर्स एक और बनाई जाएगी एज सुन एज इट इज़ अवेलेबल इन माई नियरेस्ट फरीदाबाद डीलरशिप। तो जैसे ही वो होता है एक और जावा पेराक के ऊपर वीडियो बनाते हैं और आप लोगों को थोड़ी सी और डिटेल देते हैं। सो दिस वॉज प्रीटी मच इट अबाउट दिस वीडियो। आई विल बी बैक विद अनदर वीडियो ऑन जावा पेराक and that's everyone watching. Alright guys, signing off.